Mind it. And when the commission is being payable to manager, then it is a charge. Mind it. Right? So that's why I wrote a two word, or aapki book mein bhi likha hai as a percentage. Yes. Aapki book mein likha NP. NP akela kab use hoga? Jab ye manager ki commission. ठीक है. और distributable profit का मतलब भी वैसे तो वही है, नेट प्रॉफिट बीइंग ब्रॉट फॉरवर्ड. जो आपका पीएनएल अकाउंट में से प्रॉफिट आया है उसे ही डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट कहते हैं. उसको रेट से मल्टीप्लाई करना है, 100 से डिवाइड करना है. अगर क्वेश्चन में लिखा है बिफोर चार्जिंग, दैट इज वेरी सिंपल. बट अगर उसने लिखा है यू हैव टू टेक द प्रॉफिट आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन, तो प्लस वन क्लास में आपको करवाया होता है रेट डिवाइडेड बाई 100 प्लस रेट. ठीक है. सो कमीशन की कैलकुलेशन ही कैन आस्क, ही कैन पुट अ कॉम्प्लिकेशन इन द क्वेश्चन दैट दिस कमीशन इज पेएबल टू द मैनेजर. Will you debit it to the P&L appropriation account or to the P&L account or to the trading account or on the liability side of the balance sheet? Your answer will be P&L account debit side. Right? Manager ki commission us din bhi karwa ke gayi ho na, that is a charge. What entry will you pass? Journal entry. For example, this commission is payable to manager. What entry will you pass? Manager commission account debited to commission payable. To commission payable. Because we are calculating it, we are not paying it. Then P&L account debited to manager's commission. Transfer entry भी तो करनी है, पहली entry due करने की, दूसरी entry transfer करने की. अगर यही commission हमारे manager को नहीं मिलती, हमारे partner को मिलती है, one of my partner he is getting this commission, then the entry will be partner's commission account debited to partner's capital account. ठीक है. Then P&L appropriation account debited to partner's commission. For example, commission to B. When B's commission we will be calling it. पहली एंट्री का है क्योंकि कैपिटल में ट्रांसफर करना है, वहां पे भी मैंने ड्यू किया है, पे नहीं किया. वहां पे ड्यू किया तो मैंने लाइबिलिटीज बनाया, यहाँ पे ड्यू किया तो पार्टनर को कुछ भी देना, कैपिटल में क्रेडिट करते हैं भाई. पार्टनर्स कमीशन अकाउंट डेबिटेड टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट एंड देन P&L अप्रोप्रिएशन अकाउंट डेबिटेड टू पार्टनर्स कमीशन. सो दिस वॉज द टॉपिक. यस, हाँ जी पूछना. अगर लॉस है तो देते हैं कमीशन इफ इट इज अ चार्ज. Charges are always to be made in the case of losses. और चार्ज कब होगा? जब मैनेजर को कमीशन है. हाँ, ये वाली कमीशन भी चार्ज हो सकती है अगर वो खुद क्वेश्चन में कह दे, जैसे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चार्ज होता है. You're getting me? अगर वो खुद नेचर बता देता है तो losses are to be paid in case of, charges are to be paid in case of losses. अगर ये appropriation है, कुछ नहीं कहा, तो it is always appropriation being given to the partner, then it will not be given. Very very important point which I am dictating right now. Interest on capital is always being calculated on dash capital, opening or closing. Opening or closing. Opening. What is the meaning of opening capital? Before any adjustment. Before any adjustment. For example, उसने question में लिखा है, पहले तो date ही बहुत important होती है. On 31st March 2020. A's capital after the adjustment of drawings and profits is rupees 1,20,000. What it means? साल के एंड की है, means closing. और कहता है इसमें दो एडजस्टमेंट हो चुकी है, मींस प्रॉफिट भी मैंने बीच में ऐड कर दिया और ड्रॉइंग्स भी मैंने माइनस कर दी हुई है. तो प्लस वन का सिंगल एंट्री चैप्टर मेरे को क्या सिखाता था? वी हैव टू कैलकुलेट ओपनिंग कैपिटल. एंड क्वेश्चन में लिखा है ही इज सपोज टू गेट इंटरेस्ट एट द रेट ऑफ 10%. तो क्या आप 1,20,000 का 10% इतना आसान क्वेश्चन देगा कि 12,000 इंटरेस्ट निकाल दो? क्वेश्चन इज नॉट दैट मच इजी भाई. यू विल नॉट बी कैलकुलेटिंग 12,000 ऑप्शन वो देगा जरूर एक, बट दैट विल बी रॉन्ग. What I have to do? Question में drawings दे रखी होंगी, question में profit, total profit दे रखा होगा. मान लो total profit 1,00,000 है and the drawings are 20,000. Got it? अब 1,00,000 profit है और मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ A की, A और B partner है, equal है. Means 50,000 profit इसे मिला होगा. पहले क्या हो चुका होगा? Add. अब minus करो. Drawings पहले क्या हो चुकी होंगी? Minus. अब add करो. कितना बना? 1,40,000. 1,40,000 में से 50 माइनस किया, 90. सो दिस इज द ओपनिंग कैपिटल स्टूडेंट्स. इस 9,000 का 10% आपने निकाल किया ना, और 9,000 ऑप्शन बी होगी. गेटिंग इट? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट व्हिच ऑलवेज द स्टूडेंट्स स्किप. इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इज ऑलवेज बीइंग गिवन ऑन व्हिच कैपिटल? एंड हाउ आई कम टू नो दैट दिस इज अ क्लोजिंग कैपिटल? बिकॉज द डेट, लास्ट डेट ही इज गिविंग. And he is writing in bracket after the adjustment of drawings and
प्रॉफिट, यू विल डेफिनेटली गिव मी द इन्फॉर्मेशन अबाउट ड्रॉइंग्स एंड प्रॉफिट. और उस केस में बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे कि ड्रॉइंग्स ऐसे ही दी है, हमें तो जरूरत ही नहीं है. वो 1,20,000 का सीधा 10% निकाल देंगे और 12,000 पे टिक लगा देंगे. दैट विल बी रॉन्ग. गेटिंग इट? सो आई हैव सर्टेन क्वेश्चंस जहां पे हम टाइम पीरियड वाइज भी लगाते हैं इंटरेस्ट. इंटरेस्ट एंड कैपिटल की एंट्री पहले दिन से कर रहे हैं, आती है इंटरेस्ट एंड कैपिटल की एंट्री? चलो बोलो आप अनुष्का. इंटरेस्ट एंड कैपिटल की जर्नल एंट्री बोलो. इज इट अ चार्ज और एन एप्रोप्रिएशन? इट इज यूजुअली एन एप्रोप्रिएशन, बट समटाइम्स इफ द क्वेश्चन स्पेसिफाइज, सो इट कैन बी ट्रीटेड एज अ चार्ज. आमतौर पर ये क्या है? एप्रोप्रिएशन है. लेकिन अगर क्वेश्चन में वो खुद कह देता है कि ट्रीटेड एज अ चार्ज, देन इट इज टू बी डेबिटेड टू द पीएनएल अकाउंट इंस्टेड ऑफ पीएनएल एप्रोप्रिएशन अकाउंट. एंड इन केस इट इज अ बीइंग चार्ज, इट इज टू बी प्रोवाइडेड इन केस ऑफ लॉसेस इवन, राइट? अदरवाइज ये आमतौर पर एप्रोप्रिएशन है. आप इसको बता रहे हो तो आप मेरे को ही बताओ एंट्री. इंटरेस्ट एंड कैपिटल की एंट्री बोलो. गुड, आपको आता है सारा, पेपर में अच्छे नंबर आने चाहिए आपके. इंटरेस्ट एंड कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू पार्टनर्स कैपिटल. अगर मैं पूछू इस एंट्री का नरेशन क्या है, व्हाट इज द नरेशन ऑफ दिस एंट्री? आई एम राइटिंग द एंट्री ऑन द बोर्ड. इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू कैपिटल अकाउंट, व्हाट इज द नरेशन ऑफ दिस एंट्री? बिल्कुल ठीक है, इट्स नॉट अलाउड. इट्स अलाउड, ठीक है, प्रोवाइडेड और अलाउड, नॉट पेड. पेड वर्ड नहीं है क्योंकि कैश का आउटफ्लो थोड़ा ना गए. बीइंग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अलाउड और प्रोवाइडेड, राइट? अगली एंट्री ट्रांसफर एंट्री क्या होगी? बिकॉज इट इज अ एप्रोप्रिएशन, सो इट विल बी पी एंड एल एप्रोप्रिएशन अकाउंट डेबिटेड टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. फिर मैं कहती हूँ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इस एंट्री में डेबिट है, इस एंट्री में क्रेडिट है, तो एक एंट्री भी तो कर सकते हैं. पी एंड एल एप्रोप्रिएशन अकाउंट डेबिट टू पार्टनर्स कैपिटल, फॉर एग्जाम्पल इट इज एस कैपिटल एंड बीस कैपिटल, सिंगल एंट्री भी कर सकते हैं ना बेटे. पी एंड एल एप्रोप्रिएशन अकाउंट डेबिट टू कैपिटल, क्योंकि इस एंट्री में इंटरेस्ट डेबिट हुआ, इसमें क्रेडिट हुआ, वो तो कैंसिल ही हो गया. So we can merge these two entries into one. Otherwise, it is always suggested past two entries so that the logic should be clear in your mind, right? So this is the way. On which side of capital account you will show it? On which side of the capital account for the partner you will show it? Credit, bache. Interest on capital is an income from partner's point of view. Any income which we give to the partner, that is to be credited. Had the capital being fixed? Yes. फिर होता है टू करंट, टू पार्टनर्स करंट. इफ द कैपिटल आर फिक्स्ड, देन इंटरेस्ट ऑन कैपिटल विल डायरेक्टली गो टू देयर करंट अकाउंट. हाँ, एक क्वेश्चन देखना. ये क्वेश्चन सीधा एमसीक्यू में बनता, छोटा सा क्वेश्चन है. आई एम सॉल्विंग एग्जांपल नंबर 16 फ्रॉम योर बुक. ए इज टू बी, देयर कैपिटल्स आर 4 लाख एंड 2 लाख. इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 6% देना है. देयर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इज दिस और एनपी इज गिवन टू यू 30,000. उसने बोला है पी एंड एल एप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाओ और प्रॉफिट को कैलकुलेट करो. मैं एमसीक्यू से बनाती हूँ, कैलकुलेट द शेयर ऑफ ए, ठीक है? एमसीक्यू में इस तरह से आता है ना, वहां पे अकाउंट बनाना थोड़ा ना पूछेगा. कैलकुलेट द शेयर ऑफ ए, राइट? शेयर ऑफ ए कैलकुलेट करने के लिए पहले मेरे को एप्रोप्रिएशंस कैलकुलेट करनी पड़ेंगी. सो एस इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इज 24,000, राइट? डन. बी इज इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इज 12,000. व्हेन आई सी इन दोनों का टोटल, मेरे पास बन रहा है 36,000 एंड माई प्रॉफिट इज वेरी लेस, कैन आई गिव? Can I give this much interest out of this profit? So case कौन सा बन गया? Appropriations are more than available profit. So how to adjust it? We have to adjust this 30,000 because it is a appropriation. Because it is a appropriation. ठीक है? तो क्या लिखेंगे भाई? इसका proportion निकाला. 2:1 बना proportion. 30,000 को कौन से proportion में बांट दो? 2:1 के proportion में एक को दे दो 20,000 और अब मेरी ऑप्शन क्या कहती है? मैंने उसने पूछा कैलकुलेट ए शेयर ऑफ प्रॉफिट, व्हाट विल बी योर आंसर? मैंने ऑप्शन नहीं दी. गलत, ही विल नॉट गेट एनीथिंग, कुछ बचा ही नहीं. ये प्रॉफिट थोड़ी ना, ये तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है. ही विल नॉट गेट एनीथिंग.
Neither A nor B will get anything because there is no profit at all. सारे का सारा प्रॉफिट को appropriation में adjust कर दिया, मेरी तो appropriation भी पूरी नहीं हुई adjust. You will not get anything. So this line he may write in the question. This point should be fit in your mind permanently. Case दो केस बन गए. एक तो उसे share नहीं मिल रहा, दूसरा appropriations are more than available profit. When the appropriations are more than available profit, this is clear cut that nobody is going to get any profit. ऑलरेडी अप्रोप्रिएशन से प्रॉफिट से ज्यादा तो बचना तो कुछ है ही नहीं. अप्रोप्रिएशन करने के बाद कुछ बचे तो वो डिस्ट्रीब्यूट होता है ना पार्टनर्स में, यहाँ पे तो बचा ही नहीं, पहले ही कम है. यू आर गेटिंग मी? विल दिस होल सीन गेट चेंज इफ आई राइट दैट ट्रीट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल एज अ चार्ज? विल दिस होल सीन गेट चेंज इफ आई राइट दैट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल एज अ चार्ज? तो क्या करोगे? वेरी मच राइट. Then I will not prepare P&L appropriation account. I will prepare P&L account only. I will write net profit on this side. I will write dono ka interest 24 aur 12. Us case mein A will not gain, A will lose. ठीक है? इस side का total 36 आया, इस side का total 30 आया, तो 6000 loss हो गया. तब कौन सी ratio use करनी है? 2:3, 2/5 and 3/5. So in that case, you may find an option in your MCQ. ठीक है? So with the help of this illustration, we discussed two different cases. Appropriations are more than available profit or interest can be treated like a charge. So you have the illustrations related to the calculation of opening capital because interest on capital is always being calculated on the opening capital, right? Yes, now we are going to pick the topic interest on partners drawings. So many cases are there. 8-10 cases है ना, in the beginning of every month, हाँ जी, at the end of every month, when the same amount. I will write this topic, interest on partners drawings. If यूनिफॉर्म अमाउंट एक सी अमाउंट हो और विड्रॉल का इंटरवल भी यूनिफॉर्म हो तो फॉर्मूलाज है. इन दोनों टर्म से आप कुछ समझते हो? इन दोनों टर्म से मतलब गैप सेम है, साल में 12 महीने हैं, एक एक महीने के गैप के बाद है और अमाउंट भी सेम है. ठीक है? सो वी आर गोइंग टू पिक द फर्स्ट मैथड एट द बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ, फिर क्वार्टर का करेंगे, फिर हाफ ईयरली का करेंगे. एट द बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ, क्या एवरेज का फॉर्मूला करवाया हुआ है? टाइम लेफ्ट आफ्टर फर्स्ट विड्रॉल, टाइम लेफ्ट आफ्टर लास्ट विड्रॉल डिवाइडेड बाई 2. ठीक है? सो आई एम एज्यूमिंग वी आर फॉलोइंग अप्रैल टू मार्च, 31 मार्च तक हम ईयर कर रहे हैं. सो टाइम लेफ्ट आफ्टर फर्स्ट विड्रॉल, पहला विड्रॉल कब हुआ होगा? फर्स्ट अप्रैल को 12 के 12 महीने रहते हैं एवरेज टाइम. लास्ट विड्रॉल कब हुआ होगा? फर्स्ट मार्च नेक्स्ट ईयर, एक महीना रहता है, 6.5 महीने का एवरेज लगना है भाई. वहां पे भूल जाती हो तो ये फॉर्मूला तो माइंड में रहेगा, टाइम लेफ्ट आफ्टर फर्स्ट विड्रॉल प्लस टाइम लेफ्ट आफ्टर सेकंड लास्ट विड्रॉल डिवाइडेड बाय 2. अब इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग का फॉर्मूला बताओ. इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग इज इक्वल टू, मैं बोलती हूँ 2000 पर मंथ ही विड्रॉस एट द बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ. तो इंटरेस्ट ड्रॉइंग्स का फॉर्मूला कैसे है? और 6% इंटरेस्ट है, दिस आल्सो आई एम गिविंग. उसने बोला कैलकुलेट बी इज इंटरेस्ट ड्रॉइंग, ही इज विड्रॉइंग 2000 पर मंथ एट द बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ, रेट ऑफ इंटरेस्ट इज 6%. हाउ विल यू कैलकुलेट इंटरेस्ट ड्रॉइंग? 2000 × 6 = 12, साल में 12 भाई. फॉर्मूला है टोटल ड्रॉइंग्स, टोटल ड्रॉइंग्स मतलब 2012 बार विड्रॉ हुआ है, गिन लो. ठीक है? तो 24,000 टोटल ड्रॉइंग लिखना, कहीं से जाके 2000 लिख देंगे वहीं पे गलत. उसने एक 2000 से मल्टीप्लाई करके भी ऑप्शन देनी है, उसने तो हर तरह से कंफ्यूज करना है, बच्चे कहाँ कहाँ गलती करते हैं. एक उसने 5.5 से मल्टीप्लाई कर देना है, हो सकता है आप 5.5 से मल्टीप्लाई कर दो, जब कितने से मल्टीप्लाई करना है? 6.5 से. 24,000 × 6% × 6 by 6.5 divided by 12 over on an average 1 month का निकालते और साल में 12 महीने होते हैं इसलिए 12 से divide करते. ठीक है? ये rule बने हुए हैं, दो
120 को 6.5 से मल्टीप्लाई कर देना, आंसर आ जाएगा। क्या 6.5 निकाला तुम्हें? ऑन एन एवरेज मैथ्स के बच्चे हुआ, एक महीने का इंटरेस्ट लगाना है, एक महीने का कैसे लगाएंगे? एवरेज टाइम पीरियड कितना आया? 6.5 महीने, और साल में कितने महीने होते हैं? 12 से डिवाइड करो। एवरी टाइम वी हैव टू डू लाइक दिस, दिस न्यूमरेटर विल गेट चेंज इफ ही विल विथड्रॉ एट द एंड ऑफ एवरी मंथ। दिस न्यूमरेटर ओनली विल गेट चेंज, रेस्ट ऑफ द थिंग्स विल रिमेन सेम। टोटल ड्रॉइंग सेम रहेगी क्योंकि एट द एंड है तो भी 12 ही है, इन द मिडल है तो भी 12 ही है, ठीक है? चलो एट द एंड करें। वैसे मेरे को तो याद है एट द एंड, क्योंकि एट द बिगिनिंग है तो हमारा टाइम पीरियड बढ़ जाता है। अब आपको भी पेपर के लिए अपेयर होना, यू हैव टू लर्न इट, ठीक है? आपकी भी ड्यूटी है लर्न करना, लेकिन वो 5.5 कैसे आता है? आई विल मेक द फॉर्मूला हियर। पहली ड्रॉइंग कब हुई होगी बेटा जी? टाइम लेफ्ट आफ्टर फर्स्ट विड्रॉल कब हुई होगी? अच्छा, अप्रैल में वैसे 30 होते हैं तो 30th अप्रैल, ठीक है? टाइम लेफ्ट आफ्टर फर्स्ट विड्रॉल 11 रह गए, क्योंकि अप्रैल की अगर लास्ट में किया तो टाइम लेफ्ट आफ्टर फर्स्ट विड्रॉल 11 months, राइट? देन टाइम लेफ्ट आफ्टर लास्ट विड्रॉल 0 डिवाइडेड बाय 2 तो 5.5। समेत बाकी सारी चीजें सेम, 24,000 इंटू 6% 6 डिवाइडेड बाय 100 इंटू 5.5 डिवाइडेड बाय, मैं 5.5 को भी डेसिमल रिमूव करके नीचे प्रेफर करती हूँ, 120 लिखना, क्योंकि बाद में डेसिमल का आपने पंगा डाल देना, आप एक आधी जीरो ज्यादा लिखाओगे और वो ऑप्शन को करेक्ट कर दोगे, गलत हो जाएगा। बेटर है रिमूव द डेसिमल और नीचे जीरो लगा, ठीक है? मिडल 6 months सबको याद रहता है। सो दिस वॉज अबाउट मंथली। नाउ लेट्स डू क्वार्टर। एट द बिगिनिंग ऑफ एवरी क्वार्टर अगेन द यूनिफॉर्म अमाउंट, हाउ मेनी क्वार्टर्स आर देयर इन अ ईयर? अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी एंड मार्च, 4 होते हैं बेटे। जहां जहां मैंने ब्रैकेट्स डाली वो एक एक क्वार्टर है, 4 है, ठीक है? एट द बिगिनिंग ऑफ एवरी क्वार्टर, एवरी क्वार्टर टाइम लेफ्ट आफ्टर फर्स्ट विड्रॉल, 1 अप्रैल को क्या होगा? 12 बाकी। टाइम लेफ्ट आफ्टर लास्ट विड्रॉल, 1 जनवरी को क्या होगा? इन द बिगिनिंग ऑफ एवरी क्वार्टर 1 जनवरी को क्या होगा? 3 महीने, तभी तो 7.5 बनते हैं, ठीक है? तो जब क्वार्टर है, अब मैं क्वार्टर में कहती हूं 4,000 पर क्वार्टर ही विड्रॉस। अब कितने से मल्टीप्लाई करें बेटे जी? हाँ बिल्कुल ठीक है, 4,000 × 4 नॉट 12। जब मंथली है तो 12 से मल्टीप्लाई करना है, जब क्वार्टरली है तो जितने क्वार्टर्स हैं ईयर में उससे मल्टीप्लाई करना है। 4,000 × 4 16,000 × 6% × 7.5 / 12 और 75 / 120, getting it? At the end of every quarter means pehli drawing 30 June ko hi hogi, time left after first withdrawal 9 months, pehla gap to chala hi gaya na, time left after last withdrawal 0, good, to 4.5 mahine mein done। Middle of every quarter kab kya hoga? Middle of every quarter yahan pe 15 May ko kya hoga? 15 मई को ही क्या होगा ना मिडल ऑफ एवरी क्वार्टर, 3 महीने का टेन्योर है तो 15 मई को क्या होगा? 1.5 महीना बीत गया, बाकी 10.5 रह गए, और यहाँ पे 15 फरवरी को क्या होगा? 1.5 महीना रह गया, यहाँ पे भी 6 ही। इधर यू विड्रॉ एट द मिडल ऑफ एवरी मंथ और यू विड्रॉ एट द मिडल ऑफ एवरी क्वार्टर, दैट गिव्स यू द सेम आंसर, दैट इज 6 months। एनी डाउट टू एनीवन? देखो 12-13 पॉइंट है और क्वेश्चन कोई 1-2 बनना है इंटरेस्ट इन ड्रॉइंग का, और एट प्रेजेंट अगर मैं देखूं तो शायद इंटरेस्ट इन ड्रॉइंग का डाला ही है, सैंपल पेपर में मेरे को तो नहीं कहीं दिखा, ठीक है? दो द टॉपिक इज अ लेंथी टॉपिक एंड इज एन इंटरेस्टिंग एज वेल एज इंपॉर्टेंट टॉपिक, इट डिपेंड्स अपॉन द विश ऑफ द एग्जामिनर, दे हैव नॉट बाइफर्केटेड एनीवेयर कि कौन से चैप्टर में से कितने का डाल। मेरे को नहीं पता, मैं तो पेपर सेट का ही हमारा बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हुई हुई है। वी सेट द पेपर अर्लियर, देन गाइडलाइंस केम फ्रॉम सीबीएसई साइड, वी नीड टू चेंज इट नाउ because we have to increase the questions। 45 बोला ना मैंने, 45 है तो 0.88 है, वही जितना भी आप स्कोर करोगे उसको हम लोगों ने कन्वर्ट कर लेना, मतलब whatever you get out of 45 ना, I have to convert it into 40। 0.5 है तो मैं उतना ही रहने दूंगी, 0.5 से ज्यादा आता है तो I will increase the mark। For example you get 38.4 तो 38 ही रहने हैं मल्टीप्लाई करने के बाद,
ठीक है, गेटिंग इट? इफ यू गेट 36.7 तो वो 37 हो जाएगी, लाइक दैट वे वी विल बी डूइंग द कन्वर्जन। 45 भी करने हैं, 45 भी आने हैं, बोर्ड में शायद 50 हैं कि 55 है शायद, वहां पे 10 क्वेश्चन की, बेटे चॉइस आल्सो वेस्ट योर टाइम बिकॉज यू हैव टू डिसाइड कि मैं कौन सा करूं, ठीक है? तो आपको वहां पे फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाला हिसाब किताब रखना, क्योंकि आपने सारा सिलेबस करके जाना है, तो बेटर टू डू लाइक दैट वे। और अगर आप ओवर अटेम्प्ट भी करते हो, जो पहले वाले सही है वही उसने चेक करने, उसने ये भी लिखा हुआ है, ठीक है? तो फर्स्ट सीक्वेंस जो होगा वही वो करेगा चेक। वैसे तो चॉइस डालनी नहीं चाहिए थी मेरे अकॉर्डिंग, बट दे पुट द चॉइस, शायद बेनिफिट हो। यस, मेरे को ड्रॉइंग्स वाले टॉपिक को देखना है, मैंने कितने करवा दिए हैं। यस स्टूडेंट्स, एक चीज और याद रखना, ये भी बच्चों को हमेशा कंफ्यूज करता है पॉइंट। क्वेश्चन में लिखा है 6% इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग, पर एनम नहीं है, तो टाइम पीरियड वी विल इग्नोर, सीधा 6% से मल्टीप्लाई करेंगे, सीधा 6% से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है? When par annum is not being given, we ignore the time period. I have one illustration in the book. Six months वाला भी करना है ना हमने? चलो एक point लिखती हूँ मैं। Okay, if the date of drawing is not given in the question, what will you assume? If the date of drawing is not given in the question, like he withdraw 6,000 per month, ना लिखा beginning, ना लिखा end, ना लिखा middle, we will assume middle, तो हम 6 महीने का on an average लगाएं, ठीक है? हमेशा half year का लगाते हैं, if the date of the drawing is not being given, उसे लिखा 6,000 every month he withdraws, बस question silent है, what will you do? 6,000 करेंगे 12 से multiply, लेकिन interest जो है वो 6 महीनों का लगाएंगे, 6,000 every month he is withdrawing. 12 से मल्टीप्लाई करेंगे 72,000 आएगा, इनटू 6% करेंगे, इनटू 6/12 करेंगे, बिकॉज़ द डेट एग्जैक्ट डेट ऑफ विड्रॉल ही इज नॉट मेंशनिंग, आई विल अज्यूम मिडिल ऑफ एवरी मंथ, गेटिंग इट? अगर मान लो ये लिखा है, एक और सुनना, हिज ड्रॉइंग्स फॉर द ईयर इज 20,000, हिज ड्रॉइंग फॉर द ईयर इज 20,000, रेट ऑफ इंटरेस्ट इज 6%, हाउ विल यू कैलकुलेट इट फर्स्ट? His drawings for the year is 20,000 and 6% rate of interest is here. हाँ, 6% calculate किया, 1200 छह महीने का convert किया, 600 आना interest. Because again date of drawing is not given. Again I will be assuming middle of the year किया होगा, तो 6 महीने का लगा रहा. He can give you the lump sum amount also. So hereby it's not monthly, it's a lump sum amount. December में की हो सकती है, January में की, जब मर्जी करे, हमने on an average 6 महीने का देखा, ठीक है? हाँ, यस। अगला देखना, ए ड्रू रेगुलरली इन द बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ फॉर 6 months, दिस इज 6 by, फॉर 6 months ended 31st March 21. What is the difference in the wording? What is the difference in the wording? It's not for the whole year he is withdrawing only for 6 महीने, ठीक है? It means कि पहली drawing 1st October से start करी होगी, October, November, December, January, February, March, means पहले 6 महीने April से लेके September तक उसने कोई भी drawing नहीं करी, for 6 months only, कहता है। और वो 6 महीने कब खत्म हो रहे हैं? 31 March को खत्म हो रहे हैं। How to do it, time left after first withdrawal, October के बाद 6 के 6 महीने, last drawing कब हुई होगी? पहली मार्च को, beginning है ना, पहली मार्च को 1/3 महीने का लगना बेटे, ठीक है जी? So this point you have to keep in your mind, if this 6 month is missing, तो 6.5 महीने, तो whole year है। So he may change the wording accordingly. You have to change your calculation as well. Done? Agar main yahan pe bolun, beginning ki jagah at the end of every month for 6 months only. So pehli drawing kab hui hogi? 31 October ko. 5.
can't leave anything. कोई भी टॉपिक हम छोड़ नहीं सकते.